मिलते हैं भैया से। भैया कैसे दे रहे हो ये छोले भटूरे अपने? ये 40 रुपए की थाली है। 40 रुपए की थाली। बड़ा बड़ा बहुत बड़ा भटूरा बनाया भैया, क्या बात है यार। अरे वाह, भैया ने प्याज भी डाल दिए, छोले कड़ी, मज़ा आ गया यार। मसाला भी ऊपर से। ये आ गया भैया का भटूरा। अरे गुड यार।